दोस्तों क्या हो अगर लोहे के हथौड़े को लिक्विड नाइट्रोजन में डालकर हाइड्रोलिक प्रेस पर रखा जाए। ये एक्सपेरिमेंट किया है क्रेजी हाइड्रोलिक प्रेस यूट्यूब चैनल ने। सबसे पहले हथौड़े को 5 मिनट के लिए लिक्विड नाइट्रोजन में डाल दिया गया। उसके बाद हाइड्रोलिक प्रेस पर रख दिया गया। देखते हैं ये कितना वजन संभाल सकता है। दोस्तों जब तक ये एक्सपेरिमेंट हो रहा है तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों ये क्या, ये हैमर तो 290 टन के बाद खुद तो टूटकर टुकड़े टुकड़े हो जाता है, लेकिन हाइड्रोलिक प्रेस को भी तोड़ देता है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।